हेलो एवरीवन, आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि 1 जुलाई को CHSL 2020 का टाइपिंग का एग्ज़ाम होने वाला है। तो और मैंने CHSL 2019 0.48% एरर के साथ क्वालिफाई किया है। तो मैंने क्या क्या किया था वो मैं कुछ आपको बता देता हूँ। जैसे मैंने सोनी टाइपिंग ट्यूटर और स्पीडो का एक सॉफ्टवेयर आता है, उनसे मैंने मेनली टाइपिंग किया था। ठीक है, और भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं जिनसे आप टाइपिंग कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, दिन में 3 स्लॉट बना लेना है, एक सुबह का, एक दोपहर का और एक शाम या फिर रात का, जब भी आपको बनाना हो। ठीक है, और आपको तीनों स्लॉट में कम से कम 1 आवर टाइपिंग करना है, 1 आवर तीनों स्लॉट में टाइपिंग करना है। ठीक है, और उसके बाद किसी एक स्लॉट, इनमें से किसी एक स्लॉट में आपको ऑफलाइन टाइपिंग करना है। ऑफलाइन टाइपिंग से क्या होगा, आपका स्पीड इंक्रीज करेगा और साथ साथ आपका एक्यूरेसी भी अच्छा होगा। ठीक है, और जैसे कि एग्ज़ाम में आपको पता है कि 10 मिनट का टेस्ट हो, मतलब 10 मिनट का पहले डेमो टेस्ट होगा, उसके बाद 5 मिनट का आपको रेस्ट मिलेगा, उसके बाद 10 मिनट का फिर एक्चुअल टेस्ट होगा, और लास्ट में आपको मदर्स नेम पूछा जाता है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करना है, क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि हम लोग जल्दबाजी कर देते हैं और कोई लाइन मिस हो जाता है, जिससे कि हमको लास्ट में बहुत प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। तो आपको बस ये मेक श्योर होना है कि कोई भी लाइन मिस ना हो जाए। ठीक है, तो आप लोग अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए। ऑल द बेस्ट। थैंक यू सो मच।